तेरी भी फोटो होनी चाहिए क्या? मुकदमा करा दो। इकबाल तेरी भी फोटो आनी चाहिए कि सारा मुकदमा करा दो। हाँ कहता हम भाई हमारे तो पढ़ के लेके उड़ेंगे ही। हाँ और अब देखो कितना उंडो साइड हो भाई जी, ये बताओ क्यों कुछ बुलाए हो? अलग है नहीं? बहुत तो समस्या है नहीं।